I am going to present my topic. The type of curriculum evaluation. In this topic, I will cover the introduction to curriculum evaluation, type of curriculum evaluation, student evaluation, institutional evaluation, program evaluation, and personal evaluation. These last four topics are taught are types of curriculum evaluation. So we will look one by one. First, we will understand what is curriculum evaluation. So as we know that evaluation is the process by which we attempt to gauge the value and effectiveness of any particular things. So when we talk about evaluation in term of curriculum evaluation, then curriculum evaluation is the process by which we attempt to gauge the value and effectiveness of any particular educational activity with regard to a student who take part in it. ऐसा होता है कि रोज हम लोग किसी भी चीज़ को देखते हैं तो उसको जज करते हैं, उसको ऑब्जर्व करते हैं और उसको जज करते हैं, मेजर करते हैं. ये इंसान का नेचर होता है और उसको क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव वैल्यू के रूप में हम उसे मेजर करते हैं या जज करते हैं. सो वी इवेलुएट द थिंग्स ऑल द टाइम. मोस्ट ऑफ आवर डे टू डे असेसमेंट आर इंटरनल इनफॉर्मल, बट वी डू मेक attempt at being more systematic, organized and rigorous when participating in certain process. जब हम किसी चीज़ को observe करते हैं, उसको evaluate करते हैं, तो उसको हम informal way में उसको evaluate करते हैं. जब लेकिन अगर जब हम किसी चीज़ को जैसे कोई ऐसे competition हुआ उसको हमको evaluate करना है, तो mark करना है या marking देना है या उसको record करना है, तो हम उसको क्या करेंगे कि उसको मोर सिस्टमैटिक और मोर रिगरस वे में उसको फॉलो करेंगे ये करिकुलम इवोल्यूशन के प्रोसेस को. सो नाउ वी विल लुक ऑन टाइप ऑफ करिकुलम इवोल्यूशन. सो एज वी ऑल नो दैट इवोल्यूशन इज अ प्रोसेस ऑफ एसेसिंग द वर्थ ऑफ अ प्रोडक्ट, ए प्रोसेस और अ प्रोग्राम विथ रेफरेंस टू द प्रोसेस प्रोडक्ट पर्सन under consideration. Different type of evaluation can be a student evaluation, institutional evaluation, program evaluation and personal evaluation. ये चीज ध्यान में रखना है, with reference to the process, product and person under consideration. Different type of evaluations are a student evaluation, institutional, program evaluation and personal evaluation. So there is no hard and fast rule of categorizing or naming any particular type of curriculum evaluation. There are many other types of curriculum evaluation also, like summative curriculum evaluation, formative curriculum evaluation, diagnostic curriculum evaluation. So there are many way to evaluate the curriculum. So here we will look onto the these four which I mentioned above: student evaluation, institutional, program and personal evaluation. And these four will give a global view to the curriculum evaluation also. So first we will look onto a student evaluation. In this case the evaluation process is addressed to each single student and the group of a student as a whole. इसमें student evaluation में हम क्या करेंगे, सारे student हम evaluate करते हैं curriculum को evaluate करने के लिए. The evaluation which concern the individual student is based on information which defines his or her achievement. अब इसमें हम क्या करेंगे, जब student को evaluate करेंगे तो हम evaluate करेंगे कि वो कितना उसके achievement को evaluate करेंगे, उसके intelligence, उसके personality, attitude, aptitude and interest. These traits can be measured with the help of individual teacher made or a standardized test. ये teacher made test और standardized test के द्वारा student को हम evaluate कर सकेंगे. तो
स्टूडेंट इवोल्यूशन का जो प्रोसेस है उसको फर्दर 3 लेवल में बांटा गया है, जिसमें पहला है इनिशियल इवोल्यूशन, इंटरमीडिएट इवोल्यूशन एंड फाइनल इवोल्यूशन। तो इनिशियल इवोल्यूशन के बारे में बात करेंगे तो इनिशियल लेवल इवोल्यूशन क्या है कि हम स्टूडेंट को इनिशियल फेज में हम इवेलुएट जब करते हैं तो उसको इनिशियल इवेल्यूएशन करते हैं कहते हैं जैसे, और इसको प्लेसमेंट इवेलुएशन भी कहते हैं। इनिशियल इवेलुएशन ऑफ एन इंडिविजुअल और ग्रुप एम्स एट इवेलुएटिंग पीपल्स एंट्री बिहेवियर इन द सीक्वेंस ऑफ इंस्ट्रक्शन। अब फॉर एग्जाम्पल जब हम कोई कोर्स को स्टार्ट करने के पहले हम इवेलुएशन करते हैं बच्चों का, स्टूडेंट का। फॉर एग्जाम्पल बिफोर द स्टार्ट ऑफ प्रॉपर कोर्स द लर्नर कुड बी सॉर्टेड आउट अकॉर्डिंग टू देयर एबिलिटी एंड प्लेस्ड इन ए पर्टिकुलर कोर्स। जैसे एंट्रेंस एग्जाम भी इसी का एग्जाम्पल हो जाएगा इनिशियल इवेल्युएशन का। कलेक्टिंग इनिशियल डाटा हैज़ द पर्पस ऑफ स्टार्टिंग द प्रोसेस ऑफ डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन। और देखो इवन इनिशियल इवेल्युएशन का इवेल्युएशन का एक पर्पस है डायग्नोस्टिक इवेल्युएशन के तौर पर भी काम करता है। अगर कि कहीं पे लैकनेस इनिशियल इवोल्यूशन में पाते हैं बच्चों में तो उसको डायग्नोस करेंगे आगे जो कोर्स ऑफ स्टडी में। और दूसरा जो था इसमें लेवल वह इंटरमीडिएट इवोल्यूशन। अब इंटरमीडिएट इवोल्यूशन क्या है तो जब क्लास में टीचर पढ़ा रहे हैं उसी दौरान इवोल्यूशन भी चलते रहता है। जैसे एक टॉपिक पढ़ाएं फिर इवोल्यूशन भी किए तो वो इंटरमीडिएट इवोल्यूशन का पार्ट है। और इसको मेन एम क्या है इसका इंटरमीडिएट इवोल्यूशन, एम एट द इवोल्यूशन ऑफ अ स्टूडेंट्स लर्निंग प्रोसेस ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ हिज और हर लर्निंग एक्टिविटी। दिस हेल्प अस टू फाइंड आउट वेदर द स्टूडेंट नीड सम इंस्ट्रक्शन टू सप्लीमेंट और टू कंपेंसेट फॉर हिज वीकनेस। जैसे अगर कहीं पे लैग बिहाइंड कर रहा है बच्चा तो उसको क्या और एक्स्ट्रा की ज़रूरत है तो वहाँ पर ये इवेलुएट करके बताएगा इंटरमीडिएट इवोल्यूशन। दिस इवोल्यूशन इज कॉल्ड फॉर्मेटिव इवोल्यूशन व्हेन इट्स पर्पस इज टू मॉडिफाई द एजुकेशनल प्रपोजल एंड टू मेक देम मोर रिलेवेंट टू द इंडिविजुअल स्टूडेंट नीड। जैसे क्लास में जब फॉर्मेटिव असेसमेंट, आप लोग सब जानते हैं कि फॉर्मेटिव असेसमेंट क्या होता है, तो वो तो क्लास स्टडी के साथ चलते रहता है फॉर्मेटिव इवोल्यूशन, और वो इंटरमीडिएट इवोल्यूशन के अंडर में ही आता है। द थर्ड लेवल ऑफ द इवोल्यूशन इज फाइनल इवोल्यूशन। फाइनल इवोल्यूशन क्या है, ये जस्ट अपोजिट टू द दिस वन इंटरमीडिएट इवोल्यूशन। इंटरमीडिएट इवोल्यूशन में हम क्या करते थे कोर्स के बीच में ही इवोल्यूशन करते रहते थे, लेकिन फाइनल इवोल्यूशन में क्या होता है कि कोर्स ऑफ स्टडी जब फिनिश होगा तब हम जाके उसको इवेलुएट करेंगे, उसको हम फाइनल इवोल्यूशन कहेंगे। दिस इज ऑल्सो कॉल्ड समेटिव इवेल्यूशन और टर्मिनल एग्जामिनेशन जो जिसको हम बोलते हैं। दिस हेल्प्स ए टीचर टू नो हाउ फार द ऑब्जेक्टिव हैज़ बीन अकम्प्लिश। जैसे हम पढ़ाने के पहले ऑब्जेक्टिव को फ्रेम करते हैं तो ऑब्जेक्टिव जब फ्रेम किए और जब कोर्स ख़त्म हुआ तो हम उस जज कर पाएंगे कि कितना ऑब्जेक्टिव फुलफिल हो पाया मेरा। तो इस रूप में हम करिकुलम को भी इवेलुएट करेंगे कितना कारगर साबित हुआ हमारा करिकुलम। टीचर मेड टेस्ट एंड स्टैंडर्डाइज्ड टेस्ट रेटिंग स्किल्स आर सम ऑफ द वाइडली यूज टूल्स ऑफ समेटिव इवेलुएशन। इसका जो टूल्स है फिर इंडिविजुअल फाइनल इवेलुएशन इज इम्प्लॉयड फॉर असेसिंग ग्रेड्स। अब ये क्या है कि ग्रेड देने के लिए और क्लास को में प्रमोट करने के लिए भी फाइनल इवेलुएशन का मेन पर्पस होता है, और ये टर्मिनल इन कैरेक्टर है। फिर क्या है समेटिव इवोल्यूशन इज कंसर्न विद द आउटकम्स ऑफ लर्निंग और प्रोडक्ट ऑफ एजुकेशन। अब क्या प्रोडक्ट मिला इवल पढ़ाई का उसका ये इसको भी इवेलुएट करेगा फाइनल इवोल्यूशन। फिर है इंस्टीट्यूशनल इवोल्यूशन। पहला जो था हमारा वो था स्टूडेंट इवोल्यूशन और दूसरा था इंस्टीट्यूशनल इवोल्यूशन। इंस्टीट्यूशनल इवोल्यूशन क्या है, केवल करिकुलम पढ़ाई जो क्लास में चलता है वो तो पार्ट नहीं है करिकुलम का, पूरा कैंपस होता है जो स्कूल का या यूनिवर्सिटी का वो भी पार्ट होता है, क्योंकि और सारी फैसिलिटी भी जो मिलता है उसमें उसका भी योगदान होता है करिकुलम में। तो एन इवोल्यूशन ऑफ द होल इंस्टीट्यूशन में भी कॉल्ड फॉर इंस्टीट्यूशनल इवोल्यूशन को हम पूरा इंस्टीट्यूशन का जो इवोल्यूशन करेंगे। इट कैन बी वेरी बेनिफिशियल टू इवेलुएट एन इंस्टीट्यूशन इन टर्म ऑफ इट्स मैनेजमेंट। हम कैसे इन टर्म ऑफ ले सकते हैं, मैनेजमेंट का भी इवेल्यूशन हो सकता है, एंड एडमिनिस्ट्रेशन का इवेल्यूशन हो सकता है,
एंसिलरी सर्विसेज जो प्रोवाइड किया जाता है, जैसे हम बीएड कर रहे हैं या बच्चा स्कूल में स्कूलिंग कर रहा है, तो उसके क्लास चलने के अलावा भी एक्स्ट्रा फैसिलिटी एंसिलरी सर्विसेज जो है, जैसे लाइब्रेरी का सर्विसेज है या और भी बहुत तरह का सर्विसेज होता है, तो वो सारा चीज़ इसमें आता है। मच ऑफ द इवोल्यूशन ऑफ एन इंस्टीट्यूशन विल सेंटर अराउंड द वर्क ऑफ टीचर्स एंड एजुकेशनल सर्विस दे डिलीवर। अब ये ज़्यादातर सेंटर होता है किसके, टीचर के, और जो एजुकेशनल सर्विसेज जो प्रोवाइड किया जा रहा है, डिलीवर किया जा रहा है, उस पर फोकस्ड होता है और उसके ही इर्द गिर्द चलता है इंस्टीट्यूशनल इवोल्यूशन इवेल्यूएशन। इट कैन बी कैरिड आउट बाई ए स्मॉल ग्रुप ऑफ अ स्टाफ, यह स्मॉल ग्रुप ऑफ स्टाफ के द्वारा भी किया जा सकता है। द प्रोसेस गोज फार बियॉन्ड द एग्जामिनेशन ऑफ इंडिविजुअल कोर्स और प्रोग्राम विद इन इट। ये जो एग्जामिनेशन जो कोर्स ऑफ स्टडी है, जो हम लोग जैसे बीएड कर रहे हैं, और एग्जामिनेशन उसी का केवल इवोल्यूशन नहीं होगा, इसके अलावा भी होता है जो इंस्टीट्यूशनल इवोल्यूशन है, इंस्टीट्यूशन के अलग अलग पार्ट को, जैसे लाइब्रेरी फैसिलिटी है या हॉस्टल एकोमोडेशन फैसिलिटी है, अगर ये सब भी आ सकता है उसमें, सबको ओवरऑल इवोल्यूशन होगा। अब इंस्टीट्यूशनल इवोल्यूशन कैन बी ऑफ टू टाइप, फर्स्ट इज सिस्टम इवोल्यूशन एंड द सेकेंड वन इज कोर्स इवोल्यूशन। तो सिस्टम इवोल्यूशन की बात करें तो इट इन्वॉल्व्स द इवोल्यूशन ऑफ एनी इंस्ट्रक्शनल प्रोग्राम और इंस्ट्रक्शन मटेरियल, इंक्लूडिंग इवोल्यूशन ऑफ सच फैक्टर एज इंस्ट्रक्शनल स्ट्रेटजीज, टेक्स्ट बुक्स, ऑडियो विजुअल मटेरियल्स, फिजिकल एंड ऑर्गेनाइजेशनल अरेंजमेंट। तो ये सारे चीज़ों का इसमें सिस्टम इवोल्यूशन में इवोल्यूशन होगा। किस चीज़ का होगा, तो क्या स्ट्रेटजी, किस स्ट्रेटजी के थ्रू पढ़ाया जा रहा है, टेक्स्ट बुक जो प्रोवाइड किया गया उसका इवोल्यूशन होगा कि कितना कारगर साबित हो रहा है, ऑडियो विजुअल मटेरियल कितना मीनिंगफुल है उसको भी, उसका भी इवोल्यूशन होगा, किस तरह से यूज किया जा रहा है, फिजिकल एंड ऑर्गेनाइजेशनल अरेंजमेंट जो है सारे चीज़ों का इवोल्यूशन सिस्टम इवोल्यूशन में होगा। और हाउ मेनी कोर्सेज हैव बीन प्रोड्यूस्ड, अब आएगा कि कितना कोर्स ऑफर किया जा रहा है, कितना कोर्स प्रोड्यूस किया गया है एक इंस्टीट्यूशनल एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में। जैसे कोई भी स्कूल को ले सकते हैं या यूनिवर्सिटी को ले सकते हैं, उसके अंडर कितना एजुकेशन कोर्स है जो प्रोड्यूस किया गया, हाउ मेनी स्टूडेंट्स आर देयर, कितना स्टूडेंट्स उस कोर्स को कर रहे हैं, हाउ मेनी एप्लीकेंट हैज टू बी टर्न अवे, कितने बच्चों ने मान लो एडमिशन लिया लेकिन छोड़ दिए, टर्न अवे हो गए, ये भी उसमें, ये सारा डेटा जो है वो एडमिनिस्ट्रेटिव रिकॉर्ड में रहता है। एंड दिस नीड टू बी प्रेजेंटेड रेगुलरली ऑफन इन द फॉर्म ऑफ एन एनुअल रिपोर्ट, एनुअल रिपोर्ट में इसको पब्लिश किया जाना चाहिए। ए न्यू प्रोग्राम, अब देखो ये सारा चीज़ तो हो गया, अब देखो अगर एक न्यू प्रोग्राम लॉन्च किया जा रहा है यूनिवर्सिटी में या कोई भी इंस्टीट्यूशनल एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में, स्कूल में या यूनिवर्सिटी में, तो हम देखेंगे कि एक न्यू प्रोग्राम जब लॉन्च हुआ तो उसको हम देखेंगे कि कितना इफेक्टिव है, वो इन तीन चीज़ों पे डिपेंड करेगा। पहला, इट्स कॉस्ट इसेंशियली द सेम एज अदर प्रोग्राम। जैसे कोई कोर्स नया लॉन्च हुआ तो उसको हम देखेंगे कि जो और को प्रोग्राम चल रहा था उसके बराबर ही इसका फी है क्या और रहना चाहिए, और इससे ज़्यादा रिजल्ट अचीवमेंट, ये ग्रेटर अचीवमेंट ये प्रोवाइड करें जो न्यू कोर्स है। और सेकंड पॉइंट है क्या, इट कॉस्ट लेस, मतलब जो और प्रोग्राम चल रहा है उसके तुलना में न्यू प्रोग्राम का कॉस्ट लेस है, लेकिन उसका इम्पैक्ट, उसका अचीवमेंट ग्रेटर या इक्वल होना चाहिए। थर्ड पॉइंट क्या कह रहा है, इट कॉस्ट मोर बट रिजल्ट इज सिग्निफिकेंटली ग्रेटर अचीवमेंट। कॉस्ट ज़्यादा हो लेकिन उसका अचीवमेंट, उसका इम्पैक्ट भी बहुत ज़्यादा हो। अब आते हैं कोर्स इवेल्युएशन के बारे में, पहले सिस्टम इवोल्यूशन था और अब कोर्स इवोल्यूशन है, ये इंस्टीट्यूशनल इवोल्यूशन का पार्ट है, दोनों टाइप है। तो कोर्स इवोल्यूशन उसमें बात किए थे, सिस्टम इवोल्यूशन में तो सिस्टम के बारे में था मेनली, इसमें कोर्स इवोल्यूशन के बारे में बात करेंगे तो कोर्स का इवोल्यूशन किस तरह से किया जा रहा है। जैसे द एम ऑफ दिस इज टू इम्प्रूव द क्वालिटी एंड इफेक्टिवनेस ऑफ द टीचिंग एंड लर्निंग दैट टेक प्लेस। टीचिंग लर्निंग का जो टेक प्लेस हो रहा है, जो हो रहा है टीचिंग लर्निंग ट्रांजैक्शन ऑफ टीचिंग लर्निंग प्रोसेस जो होता है, उसका कितना इफेक्टिव है, उसको जज करना, उसको इम्प्रूव करना मेन मकसद है कोर्स इवोल्यूशन का। द इवोल्यूशन ऑफ ए कोर्स
और टीचिंग मटेरियल में सीक टू प्रोवाइड इंफॉर्मेशन दैट कैन बी यूज ड्यूरिंग प्रोसेस ऑफ डेवलपिंग। अब जैसे कोई कोर्स को इवोल्यूशन की है, फिर से नया कोर्स स्टार्ट होने वाला है, तो हम उसको उसको सॉर्ट आउट करेंगे प्रॉब्लम कि ये क्या क्या प्रॉब्लम आया था पिछले वाले कोर्स में, तो उसको सॉर्ट आउट करने के लिए ये होगा। दीज आर फॉर्मेटिव इवोल्यूशन प्रोसीजर, ये फॉर्मेटिव की तरह काम करता है। वेन वी सीक टू प्रोवाइड इंफॉर्मेशन अबाउट हाउ वेल द फिनिश्ड इंस्ट्रक्शन हैज वर्कड इन नॉर्मल यूज, वी यूज व्हाट आर कॉल्ड समेटिव इवोल्यूशन। जैसे हम कोर्स के अंडर में मतलब चल रहा है उसी समय हम जब जज कर रहे हो तो उसको फॉर्मेटिव इवोल्यूशन कहते हैं, और ये समेटिव इवोल्यूशन हम लोग जानते हैं कि लास्ट में होता है। और जब हम इसका यहाँ पर यह है कि कोर्स इसमें क्या था फॉर्मेटिव वाले में कि कोर्स को जब डेवलप करने में क्या क्या प्रॉब्लम आया था उसको सॉर्ट आउट करने के लिए, लेकिन इसमें क्या है कि कितना इम्पैक्टफुल रहा। जो वेन वी सीक्स टू प्रोवाइड इंफॉर्मेशन बट हाउ वेल द फिनिश्ड इंस्ट्रक्शन हैज वर्कड इन नॉर्मल यूज, वी यूज व्हाट आर कॉल्ड समेटिव इवोल्यूशन, मतलब कितना इम्पैक्टफुल हुआ उसको, कितना आउटकम आया इसको जज करने के लिए, उसको इवोल्यूशन करने के लिए हम ये समेटिव इवोल्यूशन करते हैं। समेटिव इवोल्यूशन प्रोसीजर ऑफ ए कोर्स प्रोवाइड फीडबैक फ्रॉम ट्यूटर्स एंड स्टूडेंट्स। अब ये क्या करता, टीचर्स का भी फीडबैक इसमें मिलेगा कि आपको क्या प्रॉब्लम हुआ पढ़ाने में, कहाँ कठिनाई उत्पन्न हुई, जिससे अगले बार हम इसको सॉर्ट आउट कर सकें। और बच्चों का भी प्रक्रिया लिया जाएगा, फीडबैक लिया जाएगा कि क्या कठिनाई उत्पन्न हुई, किस तरह का, मतलब एक तरह से इसको करिकुलम को जो होल प्रोसेस है वो करिकुलम डेवलपमेंट का ही प्रोसेस है, करिकुलम इवोल्यूशन। तो ये कहीं ना कहीं करिकुलम को डेवलप करने में, रिफ्रेम करने में हमें बेनिफिट मिलेगा इसका। अब जो थर्ड वन था, पहला था स्टूडेंट इवोल्यूशन, सेकंड इंस्टीट्यूशनल इवोल्यूशन, एंड द थर्ड वन इज प्रोग्राम इवोल्यूशन। अब प्रोग्राम इवोल्यूशन क्या है, ए प्रोग्राम और कोर्स इवोल्यूशन स्टार्ट विथ नीड्स असेसमेंट बिसाइड गैदरिंग इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग मार्केटेबिलिटी। अब देखिए इसमें क्या है, जैसे कोई भी कोर्स स्टार्ट हुआ, जैसे हमारे डिपार्टमेंट में स्टार्ट हुआ था एम ए एजुकेशन का, जो डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन जो था उसमें एम ए एजुकेशन कोर्स स्टार्ट हुआ, तो बंद क्यों हो गया, क्योंकि उसका मार्केटेबिलिटी जो है, मार्केटेबिलिटी, यूटिलिटी, इकोनॉमिक वाइटेबिलिटी, एडुकेसी, अप्रोप्रिएटनेस, मतलब सारा चीज़ सोशल सोशल तौर से उसका मतलब इम्पोर्टेंस कम था, इसलिए वो बंद करना पड़ गया। और हम जब न्यू कोर्स स्टार्ट करेंगे, ये प्रोग्राम और कोर्स स्टार्ट करने के पहले, न्यू कोर्स स्टार्ट करने के पहले हम उसको देखेंगे कि इसका कितना ज़रूरी है, कि मार्केट में इसका डिमांड है कि नहीं, फिर उसको सारे चीज़ को जज करने के बाद ही हम न्यू कोर्स लॉन्च करते हैं। प्रोग्राम इवोल्यूशन कंप्राइजेस ऑफ थ्री कंपोनेंट। अब प्रोग्राम इवोल्यूशन जो है वो हमारे थ्री कंपोनेंट से मिला है, बना है, जैसे इवोल्यूशन ऑफ प्लानिंग ऑफ ए प्रोग्राम कोर्स, इवोल्यूशन ऑफ प्लानिंग। अब देखो इसमें क्या है, दिस एक्टिविटी कंसिस्ट ऑफ इवोल्यूटिंग ए प्रोग्राम कोर्स इन टर्म ऑफ द नीड फॉर इट। आपको कोर्स आने वाला है, ये लॉन्च करना है, तो हम उसका कितना उसको हम इवोल्यूट करेंगे कि इसका नीड कितना है, इट्स मार्केटेबिलिटी, उसका मार्केट में कितना मांग है, इसका यूटिलिटी कितना यूजफुल है, इट्स इकोनॉमिक वाइटेबिलिटी कितना फी रखें, इसका पूरा डिपेंड करता है इन सारे चीज़ों पे, एडुकेशन एंड अप्रोप्रिएटनेस ऑफ इट्स कंटेंट एंड मीडिया कंपोनेंट। अब जैसे एमएड कोर्स था उसमें बच्चे कम पहुँच रहे थे, तो उसमें भी क्या हुआ, उसका फी कम किया गया, तो कहीं ना कहीं उसका मार्केटेबिलिटी था जो कहीं मार खा रहा था, तो उसको ये उसका फी कम किया गया ताकि बच्चे आ पाएँ। वी हैव टू सी हाउ मच मनी नीड्स टू बी स्पेंट एंड वेरियस ऑपरेशन पैटर्निंग। अब जैसे कोई कोर्स स्टार्ट कर रहे हैं तो हम उसको डिसाइड करेंगे, उसको पहले इवेल्युएट करेंगे कि कितना खर्च इस पर हमको करना चाहिए, किन चीज़ों में, तो कोर्स सच एज कॉस्ट ऑफ एक्सपर्ट कमिटी मीटिंग, ओरिएंटेशन प्रोग्राम फॉर कोर्स राइटर्स, पेपर एंड प्रिंटिंग, ऑडियो एंड वीडियो मटेरियल, सपोर्ट सर्विस, द कॉस्ट ऑफ लर्निंग, इन सारी चीज़ों में कितना हमको मनी स्पेंड करना है, ये सारा चीज़ इसमें आता है। अब प्रोग्राम इवोल्यूशन का सेकंड कंपोनेंट जो था वो है इवोल्यूटिंग ऑफ मटेरियल्स दैट रिजल्ट फ्रॉम द प्लान।
अब देखो इसमें क्या है, इवेल्युएशन ऑफ मटेरियल कैन बी कंडक्टेड आइदर ड्यूरिंग द एजुकेशनल प्रोसेस ऑफ डेवलपिंग देम और आफ्टर दे हैव बीन डेवलप्ड एज ए कंटिन्यूअस इवेल्युएशन। बी मे कंसिडर ए फ्यू क्राइटेरिया वाइल इवेल्युएटिंग मटेरियल्स। दे आर कंटेंट, एडुकेसी, लैंग्वेज, मीडिया, यूटिलाइजेशन, सोशल रिलेवेंस इटीसी। मतलब जब हम मटेरियल का इवोल्यूशन ऑफ मटेरियल्स दैट रिजल्ट फ्रॉम द प्लान, मटेरियल है जैसे कोई भी चीज़, जैसे कोई टीचिंग लर्निंग मटेरियल का यूज किए हैं तो उसका भी इवोल्यूशन की कितना मीनिंगफुल है, ये सारा चीज़ आएगा उसमें। और सारा जो मटेरियल यूज होता है वो सारे चीज़ का इवोल्यूशन होगा। अब जो थर्ड कंपोनेंट है इवोल्यूशन ऑफ सपोर्ट सर्विस। सपोर्ट सर्विस क्या है, आफ्टर द मटेरियल कोर्स हैव बीन लॉन्च, जब कोर्स लॉन्च हुआ तो उसका सपोर्ट सर्विस को भी हम इवोल्यूट करेंगे। इवोल्यूशन ऑफ सपोर्ट सर्विसेज इज डन टू इम्प्रूव द क्वालिटी ऑफ सर्विसेज, टू एलॉम इम्प्रूव सर्विस को इम्प्रूव करने के लिए इसका इवोल्यूशन करते हैं। टू एलॉ मैनेजर अब एजुकेटर्स ट्यूटर्स टू टेक डिसीजन अबाउट एक्सपेंशन इन रिडक्शन ऑफ द सर्विसेज, कि हमको और कितना सर्विस को इम्प्रूव करना है, कितना कम करना है, क्या करना है। टू शेयर इंफॉर्मेशन अबाउट गुड प्रैक्टिस एंड फेलियर्स विथ ए वाइडर ऑडियंस। दिस इवोल्यूशन इज कंसिडरेशन ऑफ एन एग्रीगेट। अब इसमें क्या करेंगे, ट्यूटर का इवोल्यूशन करेंगे, सपोर्ट सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं तो ट्यूटर का भी इवोल्यूशन होगा। इवोल्यूशन ऑफ फेस टू फेस सेशंस, काउंसलिंग सेशंस जो हो रहा है, जितना होगा फेस टू फेस सेशन हुआ, काउंसलिंग सेशन हुआ, वो भी सपोर्ट सर्विस में कहीं ना कहीं आ रहा है, बच्चों को सपोर्ट करने के लिए पढ़ाने जा रहा है, पढ़ाने के लिए यूज हो रहा है, तो उसको कितना मीनिंगफुल रहा, कितना बेनिफिशियल रहा, उसका भी इवेल्यूशन होगा। इवेल्यूशन ऑफ कंटिन्यूस असेसमेंट, कंटिन्यूस असेसमेंट जो हो रहा है, फॉर्मेटिव असेसमेंट हो रहा है वगैरह, जो कंटिन्यूस जैसे फॉर्मेटिव असेसमेंट हो रहा है बहुत तरीके से हो रहा है, अलग अलग जैसे रेटिंग स्केल से कर रहे हैं, या असाइनमेंट दे के कर रहे हैं, या प्रेजेंटेशन लेके कर रहे हैं, तो उसका भी इवोल्यूशन होगा, कितना मीनिंगफुल हुआ। इवोल्यूशन ऑफ सपोर्ट सिस्टम इन जनरल, और भी जो सपोर्ट सर्विस जो था, सपोर्ट सिस्टम था, उसका भी इवोल्यूशन होगा। अब जो थर्ड टाइप ऑफ करिकुलम इवोल्यूशन है, पर्सनल इवोल्यूशन, द इवोल्यूशन ऑफ दिस इंक्लूड्स इवोल्यूशन ऑफ ऑल पर्सन रिस्पॉन्सिबल आइदर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली फॉर एजुकेशनल आउटकम्स। इसमें जितने सारे लोग जरूरी हैं उनको सबको इसको में इवेल्युएशन किया जाएगा। पर्सनल इंक्लूड्स नॉट ओनली टीचर्स बट ऑल्सो अदर ग्रुप सच एज काउंसलर एंड एडमिनिस्ट्रेशन। इसमें केवल स्टूडेंट टीचर का नहीं, इसमें काउंसलर, एडमिनिस्ट्रेटर, मैनेजमेंट और जो सपोर्टिंग और जितने भी इसमें स्टाफ या और कोई लोग भी इसमें इन्वॉल्व हैं, सारों का इसमें इवोल्यूशन होगा। पर्सनल इवोल्यूशन इज जनरली बेस्ड ऑन द ऑब्जर्वेशन ऑफ द टीचर, ट्यूटर, क्लासरूम और फेस टू फेस कॉन्टैक्ट। क्या है इसमें, जनरली बेस्ड ऑन ऑब्जर्वेशन ऑफ टीचर, टीचर के ऑब्जर्वेशन पर मेनली ये डिपेंड होता है। बाई हेड ऑफ इंस्टीट्यूशन, हेड ऑफ इंस्टीट्यूशन भी कभी कभी इसको करते हैं, एडमिनिस्ट्रेटर करता है, कोऑर्डिनेटर एंड कंप्लीशन ऑफ रेटिंग फॉर्म बाय हेड ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन। जैसे कभी कभी डीन सर हम लोग का रेटिंग स्केल वाला क्या दिए थे एक सर करने के लिए, टीचर का भी इवोल्यूशन एक तरह से हो रहा था वहाँ पे। स्टूडेंट का भी इवोल्यूशन टीचर लोग करते हैं कि किस तरह से कौन बच्चा परफॉर्म कर रहा है, तो हम डिफरेंट डिफरेंट क्राइटेरिया है। जैसे रजिस्ट्रार सर हैं वो भी कहीं ना कहीं सारे चीज़ों को, डीन सर या सारे चीज़ों को, जितना भी पर्सनल पर्सन इन्वॉल्व है एजुकेशन फील्ड में, सारा का इवोल्यूशन होगा। इन सम केस द टीचर मे बी आस्क्ड टू कंप्लीट ए सेल्फ रिपोर्टिंग रेटिंग फॉर्म, और स्टूडेंट मे बी रिक्वेस्टेड टू रेट देयर टीचर ऑन ए नंबर ऑफ फैक्टर। नंबर ऑफ फैक्टर जो चीज़ डीन सर करवाए थे एक बार, द वैलिडिटी ऑफ द ऑब्जर्वेशन अप्रोच आर टिपिकली यूज इन समटाइम्स क्वेश्चनेबल ऑन ए नंबर ऑफ डायमेंशन। जैसे ये जो वैलिडिटी है, जैसे टीचर का इवोल्यूशन हुआ या स्टूडेंट का इवोल्यूशन हुआ, ये ऑथेंटिक नहीं होता है, कभी कभी बायसनेस बायस रहता है इसमें भी। आप जैसे कोई आ गया ऑब्जर्वर, कोई टीचर को ऑब्जर्व करने के लिए, वो पीछे बैठे हैं तो जो टीचर पढ़ा रहे हैं वो भी थोड़ा नर्वस हो जाएंगे, तो ये जो है तो उस समय हो सकता है वो अच्छे से नहीं पढ़ा पाए, तो ये कहीं ना कहीं ऑथेंटिक नहीं, उस पर भी क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है, क्वेश्चनेबल ऑन नंबर ऑफ डायमेंशन। अब जैसे टीचर स्टूडेंट का भी किए तो हो सकता है उस समय स्टूडेंट थोड़ा सा
जब उसका ऑब्जर्वेशन हो रहा था तो थोड़ा सा नर्वस हो गया, तो ये प्रॉब्लम इसमें अराइज होता है। दैट्स ऑल, थैंक यू। सो वी ऑल कवर्ड द फोर टाइप्स ऑफ इवोल्यूशन।